हर अमावस की रात उस खंजर घर से सफेद साड़ी की सुरसुराहट सुनाई देती। लोग कहते हैं वो किसी औरत की आत्मा है। एक रात सागर ने खिड़की से झांका। कमरे के बीच साड़ी अपने आप हवा में उड़ अचानक साड़ी ने औरत का रूप ले लिया। चेहरा खाली और सिर्फ सफेद साड़ी थी। वो धीमी आवाज में बोली, मेरा साड़ी वापस दो। और अगली सुबह सागर लेटा मिला और वही सफेद साड़ी उसके शरीर पर लिपटी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।